देख जाली के और विप्र सुदामा ठाणों पर गो और पेट में जाके झाड़ो अरे ऊंचे पहलत जाली के विप्र सुदामा ठाणों पर गो और पेट में जाके झाड़ो सोचता पित्र हरि कैसी तेरी माया और अमरपाल जी हमें हार फना करके हमारा सम्मान कर रहे हैं। प्रभु की कृपा दर्शन के ऊपर बनी रहे मेरी कामना है। सोचता विप्र हरि कैसी तेरी माया सोचता विप्र हरि कैसी तेरी माया सोचता विप्र हरि कैसी तेरी माया है यहाँ लेकर के कौन मुझे सुदामा जी विचार कर रहे हैं।